मीठी कभी एक प्यारी पालतू बिल्ली थी। खिलौनों से खेलती, दूध पीती और मालिक के बिस्तर में सोती। लेकिन एक दिन उसका मालिक कहीं चला गया, हमेशा के लिए छोड़ गया मीठी को सड़कों पर अकेले। मीठी ने अपने चारों ओर देखा। उसके छोटे दिल में डर और उदासी की भावनाएं उमड़ने लगीं। वह सोचने लगी कि अब उसे जीने के लिए क्या करना चाहिए इस नई दुनिया में अकेले। चरण दर चरण मीठी ने अपने लिए एक नया रास्ता खोजने का संकल्प किया। उसे नए दोस्त बनाने का साहस जुटाना था जो उसके अकेलेपन को बांट सकें।